नेपाल के अधिग्रहण क्षेत्र में हो रही भारी बारिश के कारण भारत के सीमावर्ती क्षेत्र में नदियों में काफ़ी तूफान आ चुका है। इसके चलते नदियाँ अपने खतरे के निशान से ऊपर बह रही हैं। स्थिति आपके समक्ष है, देख रहे हैं आप। अगर और 1 से 1.5 फुट पानी ऊपर आता है तो पुल के निचले स्तर को छू सकता है और ये इस पुल के लिए खतरे का एक आगमन होगा। और काफ़ी लोग सहमे हुए हैं। 2017 की बाढ़ की ताज़ा यादें ताज़ा हो रही हैं और लोग काफ़ी सहमे हुए हैं।